हजरत हलीमा सादिया आका को लेकर अपने देश में पहुंची बन उद की बस्ती में पहुंची बिन बकर बस्ती में पहुंची सवारी को घर में बांधा एक बोरिये वाला घर था हलीमा कुल्लू खे कदी حلیما کل نو हली मा سرکار نو ویکھے میں کیڑی न تیرے لئی तेरे یا رسول اللہ हाय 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 उस बोरिए पे लिटा दिया वो अर्श जिसका बोरिया बनने वाला है वो काबा काबाका जिसकी मसनद बनने वाली है वो जो अदना की बुलंदियों पर बिठाए जाने वाला है वो जो कुर्बतिया की गोद में बिठाया जाने वाला है वो हलीमा सादिया की बोरिए पे लेटा है वो नूर का पैकर उसकी कुल्ली चमक उठी है उसका घर मुनवर हो गया बनुसाद का मुनवर हो गया, बस्ती मुनवर हो गई हुजरे हो गए, सारी बस्ती में खुशबुए खुशबुए फैल गई लोग दौड़ के हलीमा के घर आने लगे हलीमा क्या हो गया हलीमा क्या हो गया हलीमा ने चाहा कि अब दूध दोहूं एक छोटा सा बर्तन लिया क्योंकि बकरी दूध नहीं देती थी थोड़े चंद कतरे दूध देती थी वही हसब आदत बर्तन लेके आई बकरी को छोड़ा दूध के लिए बकरी दौड़ी और आका की बारगाह में सजद हो गई हलीमा ने दूध दोहना शुरू किया बर्तन भर बर गया कहा शोहर हारिस एक बर्तन और ला वो भी भर गया और ला वो भी भर गया घर के सारे बर्तन भर बर गए और दूध के चश्मे उबलते रह गए हैं सात के कबीले में बरकतें फैल गईं, जिस घर में बीमार होता उस बीमार को लाते पंगूड़े में लेटे हुए मोहम्मद मुस्तफा के हाय हाय गुलाब की पंखड़ियों वाले हाथ लगवाते उस मनमोहन के मीठे मीठे सोने सोने नरमो नाजुक हाथ लगाते हाथ फेरते शिफा याबी हो जाती वो पूरा मोहल्ला पूरी बस्ती शिफा कदा बन गया सबसे पहले नई वीडियोस को हासिल करने के लिए शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें